नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर पिजन स्पर्श वेलनेस क्लिनिक इंदौर से और आज हमारे साथ हैं श्रीनिवास राव जी। जी सर, क्या परेशानी थी आपको? जी मेरा नेक पेन था और सर्वाइकल का वो था। सर्वाइकल का इशू था। कब से था ये परेशानी आपको? जी मैं लगभग 2 साल से था। 2 साल से परेशानी थी। आपने यहाँ आने से पहले कहीं कोई ट्रीटमेंट करवाया क्या? आपको 2 साल से परेशानी थी तो डॉक्टर्स को ट्रीटमेंट वगैरह किया था, दवाई खाया, लेकिन कुछ फ़र्क नहीं पड़ा। 2 साल से आप करवा रहे थे तो डॉक्टर्स क्या बोल रहे थे कि डॉक्टर से बोले थे कि रीढ़ की हड्डी जो है ना, इसमें किस्सा बता रहा है, हाँ, तो फिर ये नहीं हो पाएगा बोले। अच्छा ठीक नहीं हो पाएगा। ठीक है, अब जैसे ट्रीटमेंट आपका हुआ है, अब कैसा है रिज़ल्ट आपको? कैसा है? जो पहले क्या क्या परेशानी आपको आती थी? पहले तो वही कोई हार्ड वर्क नहीं कर पाता था। हाँ, हमारा तो ज़्यादा सिस्टम वर्क है, तो उसमें भी ज़्यादा दिक्कत आती थी दिक्कत सारे आती में। ठीक है, यहाँ का पता कैसे चला था आपको? तो हमें यूट्यूब में देखा। यूट्यूब में देख के। तो आपने जैसा देखा था कि रिज़ल्ट अच्छा है, ट्रीटमेंट अच्छा है, जी। तो वैसा रिज़ल्ट आपने पाया है यहाँ पर ट्रीटमेंट करवाने के बाद? संतुष्ट हैं आप ट्रीटमेंट से? अब आपकी सारी एक्टिविटीज़ स्टार्ट हो गई जो पहले दिक्कत आती थी, जिनमें आपको प्रॉब्लम होता था, हाँ। वो आप स्टार्ट हो गए? ओके, थैंक यू।